क्या आपने कभी चिकन टिक्के को यूनिक स्टाइल और इन ख़ास मसालों के साथ ट्राई किया है? अस्सलामुअलैकुम, हस्बी अल्लाह फूड सीक्रेट्स में खुश आमदीद। आज हम बना रहे हैं मज़ेदार चिकन टिक्के जो बाज़ार से भी ज़्यादा जायकेदार और जूसी हैं। हमारे स्पेशल मसाले इस रेसिपी को और भी ख़ास बना देते हैं। सबसे पहले तमाम मसाले हमने एक प्लेट में डाल लिए हैं और ये हमारे पास चिकन है, कुछ हड्डी वाला है, कुछ हड्डी के बगैर। चिकन को हमने अच्छी तरह वॉश कर लिया है, इसको एक बाउल में डाल लेंगे। और ये हमारे पास लहसुन और अदरक है बारीक चॉप किया हुआ, ये भी डाल देंगे। इसके बाद डालेंगे बारीक चॉप की हुई सब्ज़ मिर्चें। और ये 1 कप दही थी, इसको मैंने आधा घंटा पहले छाननी में डाल के रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निकल जाए, ये भी शामिल कर देंगे। तकरीबन 1 टेबल स्पून इसमें सिरका डाल देंगे। और अब बारी आ गई है हमारे ख़ास सीक्रेट मसालों की। कचरी पाउडर 1 टेबल स्पून, नमक हस्बे ज़ायका, ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून, हाफ़ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून चाट मसाला, 1 टेबल स्पून खुशक धनिया पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून तिक्का मसाला, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर, थोड़ी सी ये कसूरी मेथी है। और ये थोड़ा सा रेड कलर है, रेड कलर हम इसमें यूज़ करेंगे, येलो कलर हमने इसमें यूज़ नहीं करना। और इन तमाम मसालों को भी चिकन में डाल देंगे। 2 टेबल स्पून लेमन जूस है, ये भी इसमें डाल देंगे। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये थोड़ी सी इमली को मैंने रात को भिगो के रखा हुआ था, इमली का पल्प डाल देंगे। इमली के साथ भी टिक्के का जायका बहुत ही लाजवाब हो जाता है। तमाम चीज़ें डालकर हमने चिकन को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब इसको कवर करके 3 से 4 घंटे तक फ्रिज में रख देंगे। तकरीबन 4 घंटे हो चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई ले लेते हैं। ऑयल या घी हम इसमें नहीं डालेंगे बल्कि मैरिनेट किए हुए चिकन को डाल देते हैं और बग़ैर पानी डाले हम इसको हल्की आंच पर पकाएंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट तक। अब इसको कवर कर देते हैं, 1-2 बार चेक भी करेंगे। ये देखें माशाल्लाह तकरीबन 15 से 16 मिनट हुए हैं हमें और चिकन बहुत ही मज़ेदार सा रेडी हो चुका है और बहुत ही अच्छी तरह गल चुका है। कलर भी देखें कितना ब्यूटीफुल आया है इसका। और सारा मसाला बोटियों के ऊपर अच्छी तरह कोट हो चुका है। अब हम इन तमाम पीसेस को बारबेक्यू स्टिक्स में डाल के सेट कर लेंगे। इस टाइम पे अगर तो आपको हमारी ये बहुत ही यूनिक, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल हस्बी अल्लाह फूड सीक्रेट्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमें सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है, टाइम तकरीबन हमारा पूरा होने वाला है। जिन लोगों ने पहले से ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनका तहे दिल से शुक्रिया। अब हम इनके ऊपर थोड़ा थोड़ा मेल्टेड बटर लगाएंगे और इनको सेकते जाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह इसी तरीके से हम तमाम स्टिक्स को रेडी कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार से टिक्के बनते हैं इस तरीके के साथ और ये बहुत ही आसान तरीका है। ये थी हमारी मज़ेदार चिकन टिक्का रेसिपी। कमेंट में बताइएगा कि आपको ये स्पेशल चिकन टिक्के कैसे लगे और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए हमारा पेज फॉलो करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई वीडियो मिस ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।